अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल गुड फूड गुड मूड। आज हम बनाने जा रहे हैं आपके लिए एक नई रेसिपी जलेबी पकोड़ा। तो आइए देखते हैं कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं। एक पाव आलूओं को हमने उबाल के तो इनको मैश करना शुरू कर दिया है। इनको हमने बहुत अच्छी तरह से बारीक मैश कर लेना है। ये हमने आलूओं को अच्छी तरह से मैश कर लिया। अब हम इसमें शामिल करेंगे ये चीज़ें। ये है हमारे पास सब्ज़ धनिया। ये हमने 2 अंडे फेंट के रखे हुए हैं। इसमें हम देखते हैं कितने शामिल करते हैं। ये हमारे पास कॉर्नफ्लोर है, ये हमारे पास सोया सॉस है, ये रेड चिली सॉस है, ये हमारे पास खुश्क धनिया है, ये रेड चिली फ्लेक्स है, नमक है, सफ़ेद ज़ीरा पिसा हुआ है और काली मिर्च है हमारे पास। ये सब चीज़ें हम शामिल करते हैं। ये हमने डाल दी इसमें काली मिर्च। ये हम इसमें शामिल करेंगे सफ़ेद ज़ीरा पाउडर। अब हम इसमें शामिल करेंगे नमक। ये हम इसमें शामिल करेंगे रेड चिली फ्लेक्स। इसके बाद इसमें ये खुश्क धनिया हम शामिल करेंगे। इसके बाद हम शामिल करेंगे इसमें सब्ज़ धनिया और सब्ज़ मिर्चें बारीक कटी हुई। इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे रेड चिली सॉस और हम शामिल करेंगे सोया सॉस। उसके बाद हम शामिल करेंगे इसमें 3 चम्मच कॉर्नफ्लोर के। हमने 3 चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर के शामिल किए हैं। अब हम इसमें शामिल करेंगे अंडे। हमने 2 फेंटे में, इसको पहले हम हाफ़ शामिल करके हम इसकी कॉन्सिक्वेंसी देखते हैं, फिर हम बाकी का शामिल करेंगे इसमें। ये थोड़ा भाई हार्ड फॉर्म में है, हमने मिक्स करके देखा है इसको। तो अब हम इसमें थोड़ा सा अंडा और शामिल करेंगे, तकरीबन इतना अंडा हम और शामिल करके इसमें मिक्स करते हैं। इसको हमने बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि सब चीज़ें यकजान हो जाए हमारी। ये हमारे पास इस सीक्वेंसी का मेज़र ना बहुत पतला और ना बहुत थिक। ये देखें इस तरह का हमारे पास तैयार हो गया है। इसमें हमने शामिल किए हैं तकरीबन 1 पाव आलू। उसके अंदर हमने शामिल किए हैं तकरीबन 1.5 अंडा और हर्ब्स वगैरह सब कुछ कॉर्नफ्लोर के साथ हमने शामिल करके तो इनको मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर इसकी बनाने का स्टाइल ये है, हमने एक इस किस्म का कोई हार्ड सा शॉपर लेना है। उसके हमने इसके अंदर फिलिंग करनी है इस तरह से। इस तरह से हम उसके अंदर फिलिंग करके ग्लास के अंदर हमने इसलिए रखा हुआ है कि ये अच्छी तरह से एक कोने में चला जाए और बाहर ना निकले। अब हम इसको इस शेप में पकड़ लेंगे कोन के स्टाइल में।
कोई सा भी आप हार्ड शॉपर ले सकते हैं, प्लेन वाला हो या कोई सा भी हो। इस तरह से हमने इसको पकड़ लेना है। यहाँ पे हमने इसका छोटा सा सुराख करना है और हमने इसको इस तरह से जलेबी के स्टाइल में बनाना शुरू कर देना है। आइए आपको बना के दिखाते हैं। हमारी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप लोग और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।